देखिए फ्रेंड्स, हमारे यहाँ की कितनी सुंदर खूबसूरती है। देखो, बादल छाए हुए हैं। इन बादलों को देख के एक किस तरह से आवाज़ दे रहा है। देखो कितना सुंदर सा लग रहा है। देखो कितने नज़दीक बैठा ये हमारे। देखो कितने प्यार से। देखो कितना सुंदर लग रहा है। ये यहाँ की कितनी प्यारी खूबसूरती है। इसको जितना भी कैमरे में कैद करो उतना ज़्यादा खूबसूरत दिखेगा। देखो ये, देखो कितने बादल छाए हुए हैं यहाँ पर। देखो आसमान में बादल छाए हुए हैं। इन बादलों को देख के इनकी इतने ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें हो रही है। आइए हमारे नए फ्रेंड से मिलिए आप लोग भी। और हमारा नया फ्रेंड कौन है कमेंट करके ज़रूर बताना। कितना खूबसूरत और कितना प्यारा दिख रहा है। और एक बार चिल्लाओ मेरे यार। देखो कितना सुंदर दिख रहा है। हमारे बहुत नज़दीक बैठा हुआ है ये। और देखो कितनी खूबसूरती से चिल्ला रहा है। किस किस को पसंद आया मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और इसके लिए एक लाइक तो ज़रूर बनता है मेरे यार, क्योंकि ये कितना खूबसूरत और कितनी खूबसूरत आवाज़ कर रहा है। और ये क्या है ये ज़रूर कमेंट में मुझे बता के इसके लिए तो लाइक ज़रूर करना। अब ये यहाँ से हिलेंगे नहीं, यहाँ पर बैठ के ज़ोर ज़ोर से आवाज़ करते रहेंगे। चलो हम रुक जाते हैं, तब तक के लिए बाय।